हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके ही अपने YouTube चैनल पर जिसका नाम है आइए टेक्निकल ज्ञान सीखें। दोस्तों आज की इस वीडियो में करने वाले हैं हम अनबॉक्सिंग इस iBoll के पावर बैंक की जिसका मॉडल नंबर है IB10000 LPM। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये है iBoll का पावर बैंक जिसका मॉडल नंबर है IB10000 LPM। तो कुछ इस तरह का बॉक्स आपको इसमें देखने को मिलता है जिसमें आपको फ्रंट साइड पे iBoll की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और नीचे आपको इसका मॉडल नंबर देखने को मिलता है। तो दोस्तों बॉक्स की पैकिंग मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई और नीचे की साइड में आपको मेड इन इंडिया लिखा हुआ दिखता है। दोस्तों मेरे पास ये पावर बैंक है ब्लैक कलर का, लेकिन आपको इसमें और भी कई सारे कलर्स मिल जाते हैं। और दोस्तों पीछे की साइड में बॉक्स पर यहाँ पर कुछ इसके स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं, जैसे कि आपको इसमें यूरोपियन फील मेटल फिनिश मिल जाती है, 10,000 mAh की बैटरी मिल जाती है विद 2.4 एम्पेयर आउटपुट, सुपर स्पीड यानी कि आपको इसमें मिल जाती है जो कि आपके फ़ोन को काफ़ी फास्ट चार्ज कर देगी। स्लिम एंड एलिजेंट डिज़ाइन आपको मिल जाता है। डुअल USB आउटपुट फॉर डुअल चार्जिंग के लिए आपको मिल जाते हैं। माइक्रो USB एंड टाइप C इनपुट भी आपको इसमें मिल जाता है। और दोस्तों अगर बात करूं इसकी कुछ और स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो आपको इसमें इनपुट मिलता है 5 वोल्ट 2.1 एम्पेयर का और आपको आउटपुट मिलता है 5 वोल्ट 2.4 एम्पेयर का। और आप अपने इस पावर बैंक को चार्ज कर पाएंगे 6 से 7 घंटे में, यानी कि ये पावर बैंक फुल चार्ज हो जाता है 6 से 7 घंटे के अंदर। तो प्राइस के हिसाब से दोस्तों आपको इसमें काफ़ी बढ़िया और काफ़ी सारे स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। दोस्तों बॉक्स की एक साइड में आपको इसका मॉडल नंबर मिल जाता है, नीचे की साइड में आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन मिल जाती है iBoll के बारे में, और बॉक्स की तीसरी साइड में आपको इसकी प्राइस और कुछ और डिटेल्स मिल जाती हैं। दोस्तों बॉक्स पर इसकी प्राइस है 1799 रुपये, लेकिन ये आपको अमेज़ोन या फिर फ्लिपकार्ट पर 800 से 900 रुपये का मिल जाता है। और दोस्तों बॉक्स की ऊपर की साइड में आपको यहाँ पर छोटा सा एक क्लिप मिल जाता है जिससे कि आप अपने बॉक्स को पकड़ सकते हैं और ये दिखने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है। तो चलिए दोस्तों आप कर लेते हैं बॉक्स को ओपन और निकालते हैं अपने पावर बैंक को बाहर और देखते हैं कि हमारा पावर बैंक हमें किस तरह का देखने को मिलता है। तो दोस्तों कुछ इस तरह की पैकिंग आपको इसमें देखने को मिलती है। वैसे मैंने इसको उल्टा ओपन कर दिया है, लेकिन कोई बात नहीं। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक जो है USB केबल देखने को मिलती है जो कि USB टू माइक्रो USB केबल है। और दोस्तों इस USB केबल की जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी पसंद आई। वैसे जितनी भी USB केबल आती हैं पावर बैंक के साथ उनकी क्वालिटी काफ़ी चीप होती है, लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। दोस्तों इस USB केबल की जो लेंथ है वो ज़्यादा लंबी नहीं है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। तो आप इससे अपने पावर बैंक को चार्ज कर सकते हो या फिर अपने मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हो इस USB केबल को अपने पावर बैंक में लगाकर। और बाकी कंटेंट की बात करें तो आपको इसमें एक छोटी सी यूज़र मैनुअल भी मिलती है जिसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। और दोस्तों लास्ट में हमें मिलता है हमारा पावर बैंक जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। दोस्तों आपको इसमें फुल मेटल बॉडी मिल जाती है जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। फ्रंट साइड में आपको iBoll की ब्रांडिंग मिल जाती है और दोस्तों इसकी जो बिल्ड ऑफ फिनिशिंग है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। साइड में आपको एक पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है और पीछे की साइड में आपको इसकी सार वैल्यू और कुछ और इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नीचे की साइड में दोस्तों आपको कुछ भी नहीं मिलता। और ऊपर की साइड की बात करूं तो यहाँ पर आपको 2 USB पोर्ट मिल जाते हैं, एक माइक्रो USB पोर्ट मिल जाता है और इसकी सबसे बढ़िया बात यह है कि आपको इसके अंदर एक टाइप C पोर्ट भी मिल जाता है, जिससे कि अगर आपके पास टाइप C केबल है तो उससे भी आप अपने पावर बैंक को चार्ज कर पाएंगे। और आपको LED नोटिफिकेशन लाइट भी मिल जाती हैं जिससे कि आपको पता चल जाता है कि आपका पावर बैंक कितना चार्ज है, और जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज करेंगे तो ये लाइट ऑन हो जाती हैं। तो अब मैं आपको इस पावर बैंक को यूज़ करके दिखाता हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी फ़ोन की बैटरी है 37% और टाइम हुआ है 4:03। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा चार्ज करके आपको दिखाता हूं और दिखाता हूं कि किस तरह से आप अपने मोबाइल को काफ़ी फास्ट चार्ज कर पाएंगे। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल को कनेक्ट करते हैं अपने पावर बैंक के साथ तो पावर बैंक की LED नोटिफिकेशन लाइट्स ऑन हो जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन 1% चार्ज भी हो चुका है और अभी मुझे इसको लगाए हुए 1 मिनट भी नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके मोबाइल को काफ़ी फास्ट चार्ज कर देता है। तो दोस्तों ये था क्विक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो iBoll के इस पावर बैंक का। और दोस्तों अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ये पावर बैंक काफ़ी पसंद आया। आपको इतनी कम प्राइस में इसमें काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। दोस्तों ये आपके मोबाइल को काफ़ी फास्ट चार्ज कर देता है और इसका आउटपुट भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। दोस्तों तकरीबन ये 8 से 9000 mAh का आउटपुट दे देता है जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। और अगर बात करूँ इसकी प्राइस के बारे में तो ये आपको अमेज़ोन या फिर फ्लिपकार्ट पर 800 से 900 रुपये का मिल जाता है। तो अगर आपको इसको ख़रीदना है तो मैंने इसकी लिंक दे दी है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप इसको बाय कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।